अस्सलाम वालेकुम। आज मौजूद हूँ बैरिया टाउन निस्तर ब्लॉक में। आपको बताया था 5 मिनट की हमारी एक न्यू साइट स्टार्ट हुई है। 25 बाय 45 जो है इसकी डायमेंशन है। तो यहाँ पे आज किया जा रहा है इसका पीसीसी वर्क। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्सक्यूवेशन के बाद कंपैक्टर चलाया गया है। कंपैक्टर चलाने के बाद जो है इसमें ग्रेवल डाला गया है 4.5 इंच पे, और ग्रेवल डालने के बाद जो है यहाँ पे अगेन जो है कंपैक्टर चलाने के बाद यहाँ पे लीन पीसीसी की जा रही है जो कि 2.5 इंच की है। अगर आप लोग भी बैरिया टाउन, बैरिया ऑर्चर्ड, लेक सिटी, कबीर टाउन, इत्तेहाद टाउन, डीएचए, फिरोजपुर रोड, कनाल रोड या मुल्तान रोड से कनेक्टेड जो सोसाइटीज़ हैं उनमें अपने घर की ए क्लास में कंस्ट्रक्शन करवाना चाहते हैं तो आप पीपीएस से रब्ता कर सकते हैं। मेरा नंबर बायो में मौजूद है। अगर हमारी साइट विज़िट करना चाहते हैं तो आप आइए, इंशाल्लाह आपको अपनी कंस्ट्रक्शन साइट्स भी विज़िट करवाता हूँ। थैंक यू।